नमस्ते दोस्तों, अगर आपको नॉन इन्फेक्टिव कफ पूरे साल रहता है तो आप उसको कैसे बिना दवाइयों के ठीक करें। हमने पहले पार्ट में जाना कि नॉन इन्फेक्टिव कफ होने के कॉमन रीजंस क्या क्या है। मैं रेकमेंड करता हूँ, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो पहले जाके आप ये वीडियो देखिए। नॉन इन्फेक्टिव कफ का बेस्ट सॉल्यूशन है कि आप आपकी इम्यून सिस्टम बेहतर करें। इम्यून सिस्टम बेहतर कैसे करें? आप आपकी डाइट में गार्लिक ऐड करें। गार्लिक में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल इफेक्ट होती है। सेकंड, आपकी डाइट में शुगर कम कीजिए। माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रोथ के लिए शुगर ज़रूरी है। थर्ड, विटामिन डी, विटामिन सी एंड जिंक लेने से आपकी इम्यून सिस्टम बेहतर होगी और आपको कफ होने के चांसेस कम हो जाएंगे। ये था एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो नॉन इन्फेक्टिव कफ के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।